देखंतु एतिक मु प्रस्तुत करछि बड़ मान पई 15 रु अधिक वर्षर पिला मान पई। तो याकू कौन करिवो ना सकाळे उठिकी खाली पटरे याकू पी देबे। जदि आपण को अधिक ठंडा काश कि छाती रे कफ जमेछि कि तंटी बथा करजु तो आपण माने कोन करे 2 थर पीबे। सकाळे खाली पटरे थरे आ रातिर खाइबार 2 घंटा पूर्व आपण माने कोन करे पी देबे। देखबे 3 दिन भितर आपण मानकर ठंडा काश कि छातीर कफ जमिबा कि आपनकर तंटी बथा सब कोन हबो चुटिक रे भल हो जिवो। तो चलंतु याकू मु देखंतु पी दउछु। एमिति आपण मान 3 दिन पियंतु देखिबे आपनकर ठंडा काश छातीर कफ जमिबा निश्वास नबार असुविधा सब चुटिक रे दूर हो जिवो। चलूँ ताले आउ डेन नकरी ए ड्रिंक्स किपरि प्रस्तुत हुए ता विषय जानिबा। नमस्कार, जय जगन्नाथ। केमिति अछंती समस्त मु एमबीजे ब्लॉग प्रभाती आशा करूची ठाकुरंग देरु समस्त भले थिबे। तेणु चलंतु आज रेमेडी आरंभ करबा। देखंतु प्रथमे मु नेछि तेजपत्र 7 रु 8 टी तेजपत्र नेबे। तेजपत्र एमिटी प्रॉपर्टीज अच्छी जहाँकि कौन करे से ठंडा काश कि तंटी बथा कि छातीर जदि कफ जमब ताकू कौन कर ना दूर कर 100% कौन कर से साहाय्य कर। देखो 7 8टा मु प्रथम तेजपत्र नहीं तापर नवा। देखो मेन इंपोर्टेंट जिनस निहाती ने बाड़ी निहाती पाइबे पेजुलीर अग बा कषि बा कलमी। देखो अग का बुढ़ा बुढ़ा पत्र नेबे ना अग पत्र ही नेबे। ताकू कौन करेंगे भल भाव धोईदेवे जेहेतु आपंकर बाड़ी रही धूली लगी भल भाव 2-3 थर कौन करेंगे धोईदेवे। पिजुली पत्र कौन करे जदि आपंकर तंटी कषा कषा टाइप होता तंटी बथा कर तो कौन करे ना ये पिजुली पत्र रसटा से सब समस्या समाधान कर साहाय्य करे। या कौन करा भल भाव धोईदेवा आउ 2-3टा अग बा 2-3टा कषि बा कलमी आपण कौन करेंगे पिजुली पत्र को ही नेबे। देखु धोईदेली ताकू कौन कर देखु ये 3टी पिजुली पत्र अग देखो एतिक ही आम नवा। ताकू कौन कर तार दाढ़िया को बाहर कर नवा बास ताकू गोटे जगह रखीदे। तापर देखो ये मु पिजुली पत्र आउ तेजपत्र नहीं तेजपत्र को सांगे सांगे धोई करेंगे कहीं तार तेल अंश थाए तेल अंशटा बाहर गले भल नुहे। तापर देखो मुझे अदा नहीं अल्प अदा ने अदा को देखो भल भाव धोई देती कौन कर चपा को मुझे छड़े नौचु। देखो मु चपा को छड़ा नहीं कौन करवा छोट छोट पीस करके काटी नवा। अदा तो जानते बहुत सारा गुण अच्छी आ ठंडा काश कफ ये हूँ रामबाण कहले अत्युक्त हम ना। ये कौन कर छोट छोट पीस करके काटी ने मुझे अलरेडी अदा को धोई देती आगुरी बास अदा आम रेडी होगला। चलतु तापर नेक्स्ट प्रोसेस को जीवा। देखु मु गोटे पेन नहीं ये मु 500 ग्राम पखापाखि ये पानी दौचु। ये बड़ कप्रे आप कौन करेंगे 2 कप पानी देले बस 500 ग्राम पखापाखि पानी होपर आपको कौन करेंगे ना फुटेबे। ठंडारे जमा किसी काम करेंगे ना पूरा फुटेबे पानी पूरा फुटीगला ही कौन करेंगे अदा पकेबे। अदा पकई सारापर पुणी टी फुटीगला आप कौन करेंगे ना तेजपत्र ये ही आप धोइबे। धोईके सांगे सांगे पानी पकेबे। तेजपत्र को आगे कौन करेंगे छोट छोट पीस करके छिंडे ने। अदा भल भाव में पानी फुटीगला आपने कौन करेंगे तेजपत्र को छिंडे ने। छिंडे कौन करेंगे पानी में भल भाव में धोईदेवे। धोईदे कौन करेंगे पकईदेवे। तेजपत्र पकईला फास्ट कौन हम से भल भाव फुटिक ऊपर को भाषब। तापर किसी समय पर कौन हम तले पूरा बसीज। आमर तेजपत्र आउ अदारे अच्छी एंटी ऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा अच्छी आउ एंटीबायोटिक आउ एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज अच्छी। आउ अदा आउ आमर तेजपत्र गलारे जो बथा कि फुली जाता कौन कर दूर कर से साहाय्य कर। देखो वो तेजपत्र को पकईदेली पकईदे कौन कर फुटेबा। फुटेले कौन हम ना तार पत्र गाक ऊपर भाषब। तापर किसी समय पर कौन हम तले रहीज। तापर आम ये दबा किसी समय फुटीगला आम दबा आमर देखो पेड़ार अग बा कषि बा कलमी को देवा। ताकू भल भाव में फुटेदेवा। जदि आप तंटी बथा कर कि खेरखेर कर कि आप तंटी देखुए कषिया टाइप रही तो कौन कर ना यही आमर पेड़ा पत्र से कौन कर से सब समस्या दूर कर। तापर किसी समय फुटला पुणी आप कौन करेंगे ये लवंग 3 ରୁ 4टा देवे। यहाँ हूँ 3 दिन यही रेमेडीटा आम प्रस्तुत करते 3 ରୁ 4 ताठू अधिका देवेनि। तापर गोलमरिच आप कौन करेंगे से 3 ରୁ 4टा छेचिक पकईदेवे। देखो भल भाव को कौन करेंगे फुटेबे। फुटे सारापर आप कौन करेंगे लास्ट ये आपने डालीचिनी खंडे देवे खाली अल्प टिके। देखो बड़टा नहीं कि कौन करा एतिक ही नवा भल धोई देकी से पकईदेवा। कौन करवा
भल सबको फुटेबा फुटेकी कौन करवा पूरा स्लो फ्लेम कौन करवा एठी आम कभर करके 10 मिनिट पर्यंत छाड़ीदेवा जमी तार पानीटा कौन हम ना आम 2 कप पाखापाखि पानी देते अधा गोटे कप आमर पानी हो से पर्यटन आम कौन करवा फुटेबा 10 मिनिट फुटेले आराम से हो देखो एवं मोर फुटीगला आउ सब प्रॉपर्टी गुड़ाक पानी मिसीगला एवं कौन करवा या गोटे जगार आम बाहर कर आने गोटे जगार आम कौन करवा या आम छाड़ी ना ताकि ताको गोटे जगार कौन करवा छाड़ी ना देखो स्टेनर साहाଯ୍ୟ छाड़ी नौचु आर जो अदा कि आपर तेजपत्र या फोपाड़े ना केवल आपण मैंने कौन करेंगे ना आपण मानकर पिजुली पत्र को फोपाड़ी या तरकार यूज करेंगे देखु तापर कौन करेंगे आमर तो रेमेडी प्रस्तुत होगा देखु छोट पिला कि टे अधिक वर्षर पिला कि बड़ पिला केमी यही रेमेडी को यूज करेंगे ता विषय निहाती जानवा दरकार आपण कौन करेंगे गोटे छोट ग्लास ने काच ग्लास तापर कौन करेंगे यही रेमेडी यही ड्रिंक को गोटे चामच ने एथिरे आउ 2 चामच आपण कौन करेंगे उषुम पानी को मिसेबे मिसेकी गोटे वर्षर तलक पिला पीवा को देबे जदि गोटे वर्षर अधिक पिला ये सब समस्या देखा जाए आपण कौन 2 चामच पानी रे पुणी 2 चामच गरम पानी मिसेबे जदि बड़ पिला 15 वर्षर अधिक पिला तो आपण कौन करेंगे 4 चामच आपण यही रेमेडी नेबे तापरे कौन करेंगे गरम पानी पुणी 4 चामच से मिसेबे देखो ये 4 चामच मिसेदेवे तापर आपण कौन करेंगे ना टेस्ट पाई कौन करेंगे लेंबू नेबे लेंबू रे विटामिन सी भरपूर मात्रा अच्छी तो कौन करेंगे लेंबू अल्प टे 3-4 ड्रप मात्र ही लेंबू नेबे अधिका ताठू नेबेनी भल फ्लेवर भी दब आ पीवाई समस्ते भी खुशी हेबे देखु 3-4 ड्रप मात्र ही नेबे तापर ये कौन करेंगे ना महू अल्प टिके खाली नेबे ऊपर पकईदे आपको घाटिया दरकार एमती ऊपर पकईदे तापर आप कौन करेंगे ना सैंधव लुण आराम से आप ग्रोसरी सप्रु पाइबे बहुत कम पैसा सैंधव लुण कौन करेंगे ना गोटे पिंच बस एतिक ही देवे ताको कौन करेंगे टे मिक्स करदे मिक्स करके कौन करेंगे ना पीबे सकाळे खाली पेटरे आपण माने पीबे जदि अधिक मात्रा रे ठंडा काश बा छातीर कफ बसची कि गला बथा करछु कि गला फुली जाइछि तो आपण माने रातिर खाइबार 2 घंटा आगुर मध्य पी देबे एमिति आपण माने 3 दिन पियंतु देखिबे आपण मानकर ए सब समस्या चुटकी समाधान हबो आ एई रेमेडी आपण माने 3 दिन पाई मु करिछि याकू आपण माने कोन करे ठंडा हे सला परे फ्रिज रखि दिबे आ जतले भी यूज करबे कोन करबे फ्रिज रू बाहर करेंगे बाहर करके आपण कौन करेंगे ना उषुम रू टे अधिका करेंगे उषुम पीबे उषुम रू टे अधिका गरम करेंगे आ चा भाई आपण पीबे देखिए आपण ठंडा काश छातीर कफ बसवा कि आप निश्वास विश्वास माने नबार कष्ट कि गला बथा कि तंटी कषा कषा टाइप ये सब समस्या चुटकी समाधान हम आपण घरे प्रस्तुत करंतु टोटाली मार्केट रू कौन मेडिसिन आणतु मेडिसिन आनी खाइले बसी जाए मु एई रेमेडी मोर ठंडा एबे हेतला मु एई रेमेडी खाइके मोर ए सब समस्या मु समाधान पाइछि तले आज वीडियो केमिति लागला मते निहाती कमेंट करि कहिबे आज पई एतिकी रहिली नमस्कार जय जगन्नाथ टेक केयर बाय बाय।